पाकिस्तान का जब से जन्म हुआ है अमेरिका उसकी पीठ थपथपाता रहा है। सचमुच में देश का बंटवारा ही साम्राज्यवादियों की चाल थी। शीत युद्ध का सहारा लेकर और ये सोचकर कि पाकिस्तान साम्यवाद के विरुद्ध एक मोर्चा बनेगा, अमेरिका ने उसे शस्त्र दिए, समझौता किया। जब पहला अमेरिका का और पाकिस्तान का समझौता हुआ था तो देश में व्यापक रोष पैदा हुआ था। उस समय 55-56 की बात है, जो कविता मैंने इसमें 1953 लिखा हुआ है वो कविता मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। वो राष्ट्रीय संकल्प को प्रकट करती कविता है। एक नहीं दो नहीं करो 20 समझौते, ये पाकिस्तान से कहा गया है। एक नहीं दो नहीं करो 20 समझौते, पर स्वतंत्र भारत का मस्तक नहीं झुकेगा। अगणित बलिदानों से अर्जित यह स्वतंत्रता, अगणित बलिदानों से अर्जित यह स्वतंत्रता, अश्वमेध शोणित से सिंचित यह स्वतंत्रता, त्याग तेज तप बल से रक्षित यह स्वतंत्रता, दुखी मनुजता के हित अर्पित यह स्वतंत्रता। इसे मिटाने की साजिश करने वालों से कह दो चिनगारी का खेल पूरा होता है। इसे मिटाने की साजिश करने वालों से कह दो चिनगारी का खेल बुरा होता है, औरों के घर आग लगाने का जो सपना वह अपने ही घर में सदा खराब। अपने ही हाथों तुम अपनी कब्र न खोदो, अपने ही हाथों तुम अपनी कब्र न खोदो, अपने पैरों आप कुल्हाड़ी नहीं चलाओ। ओ नादान पड़ोसी अपनी आंखें खोलो, आजादी अनमोल है इसका मोल लगाओ। पर तुम क्या जानो आजादी क्या होती है, पर तुम क्या जानो आजादी क्या होती है, तुम्हें मुफ्त में मिली न कीमत गई चुकाई। अंग्रेजों के बल पर दो टुकड़े पाए हैं, मां को खंडित करते तुमको लाज ना। अमरीकी शस्त्रों से अपनी आजादी को दुनिया में कायम रख लोगे यह मत समझो, अमरीकी शस्त्रों से अपनी आजादी को दुनिया में कायम रख लोगे यह मत समझो, 10-20 अरब डॉलर लेकर आने वाली बर्बादी से तुम बच लोगे ये मत समझो। धमकी जिहाद के नारों से हथियारों से कश्मीर कभी हथिया लोगे ये मत समझो, हमलों से अत्याचारों से संहारों से भारत का शीत झुका लोगे ये मत समझो। अमरीकी शस्त्रों से अपनी आजादी को दुनिया में कायम रख लोगे ये मत समझो, 10-20 अरब डॉलर लेकर आने वाली बर्बादी से तुम बच लोगे ये मत समझो। धमकी जिहाद के नारों से अत्याचारों से धमकी जिहाद के नारों से हथियारों से कश्मीर कभी हथिया लोगे ये मत समझो, हमलों से अत्याचारों से संहारों से भारत का शीश झुका लोगे ये मत। जब तक गंगा की धार सिंधु में ज्वार, अग्नि में जलन सूर्य में तपन शेष, स्वातंत्र समर की वेदी पर अर्पित होंगे अगणित जीवन यौवन अशेष, अमेरिका क्या संसार भले ही हो विरुद्ध, कश्मीर पर भारत का ध्वज नहीं झुकेगा। एक नहीं दो नहीं करो 200 समझौते, पर स्वतंत्र भारत का निश्चय नहीं रुकेगा। कोटि कोटि आकुल हृदयों में सुलग उठी है जो चिनगारी, अमर आग है अमर आग है। ये हिमालय के वर्णन से शुरू होती है। उत्तर दिश में अजित दुर्ग सा जागरूक प्रहरी युग युग का, मूर्तिमंत स्थैर्य धीरता की प्रतिमा सा अटल अडिग नगपति विशाल है। उत्तर दिश में अजित दुर्ग सा जागरूक प्रहरी युग युग का, मूर्तिमंत स्थैर्य धीरता की प्रतिमा सा अटल अडिग नगपति विशाल है। नभ की छाती को छूता सा कीर्ति पुंज सा दिव्य दीपकों के प्रकाश में झिलमिल झिलमिल दीपित मां का पूज्य भाल है। कौन कह रहा उसे हिमालय, वह तो हिमावृत ज्वाला गिरी, अणु अणु कण कण गव्वर कंदर गुंजित ध्वनित कर रहा अब तक डिम डिम डमरू का भैरव स्वर। गौरी शंकर के गिरि गव्वर
शैल शिखर निर्झर वन उपवन तरुतरण दीपित शंकर के तीसरे नयन की प्रलय वन्य से जगमग ज्योतित जिसको छूकर क्षण भर में ही काम रह गया था मुट्ठी भर जिसको छूकर क्षण भर में ही काम रह गया था मुट्ठी भर यही आगले प्रतिदिन प्राची अपना अरुण सुहाग सजाती यही आगले प्रतिदिन प्राची अपना अरुण सुहाग सजाती और प्रखर दिनकर की कंचन काया इसी आग में पलकर निश निश दिन दिन जल जल प्रतिपल सृष्टि प्रलय पर्यंत तमावृत जगती को रास्ता दिखाती यही आगले हिंदू महासागर की छाती है धधकाती यही आगले हिंदू महासागर की छाती है धधकाती लहर लहर प्रज्वाल लपटबन पूर्व पश्चिमी घाटों को छू सदियों की हतभाग्य निशा में सोए शिलाखंड सुलगाती नयन नयन में यही आगले कंठ कंठ में प्रलय रागले अब तक हिंदुस्तान जिया है इसी आग की दिव्य विभा में सप्त सिंधु के कलकछार पर सुरसरिता की धवल धार पर तीर तटों पर पर्ण कुटी में पर्णासन पर कोटि कोटि ऋषियों मुनियों ने दिव्य ज्ञान का सोम पिया है जिसका कुतुष्ठिष्ट मात्र बर बर पश्चिम ने दया दान सा निज जीवन को सफल मान कर कर पसार कर सिर आंखों पर धार लिया है वेद वेद के मंत्र मंत्र में वेद वेद के मंत्र मंत्र में मंत्र मंत्र की पंक्ति पंक्ति में पंक्ति पंक्ति के अक्षर स्वर में दिव्य ज्ञान आलोक प्रदीपित सत्यम शिवम सुंदरम शोभित कपिल कणाद और जैमिन की स्वानुभूति का अमर प्रकाशन विशद विवेचन प्रत्यालोचन ब्रह्म जगत माया का दर्शन कोटि कोटि कंठों में गूंजा जो अति मंगलमय स्वर्गिक स्वर अमर राग है कोटि कोटि आकुल हृदयों में सुलग उठी है जो चिनगारी अमर आग है इसका दूसरा है यही आग सरयू के तट पर दशरथ जी के राजमहल में घन समूह में चपि चपला सी प्रकट हुई प्रज्वलित हुई थी दैत्य दानवों के अधर्म से पीड़ित पुण्य भूमि का जन जन शंकित मन मन त्रसित विप्र आकुल मुनि वरगण बोल रही अधर्म की तूती दुस्तर हुआ धर्म का पालन तब स्वदेश रक्षार्थ देश का सोया क्षत्रियत्व जागा था राम रूप में प्रकट हुई यह ज्वाला जिसने असुर जलाए देश बचाया वाल्मीकि ने जिसको गाया जगा चौंध दुनिया ने देखी सीता के सतीत्व की ज्वाला चका चौंध दुनिया ने देखी सीता के सतीत्व की ज्वाला विश्व चकित रह गया देख कर नारी की रक्षा निमित्त जब नर क्या वानर ने भी अपना महाकाल की बलिवेदी पर अगणित होकर नारी की रक्षा निमित्त जब नर क्या वानर ने भी अपना महाकाल की बलिवेदी पर अगणित होकर सस्मित हर्षित शीश चढ़ाया यही आग प्रज्वलित हुई थी यमुना की आकुल आहों से अत्याचार प्रपीड़ित भुज के अश्रु सिंधु में बड़वा नल बन यही आग प्रज्वलित हुई थी यमुना की आकुल आहों से अत्याचार प्रपीड़ित ब्रज के अश्रु सिंधु में बड़वा नलबन कौन सह सका माँ का क्रंदन दीन देवकी ने कारा में सुलगाई थी यही आग जो कृष्ण रूप में फूट पड़ी थी जिसको छूकर माँ के कर की कड़ियां पग की लड़ियां चट चट टूट पड़ी थी पांचजन्य का भैरव स्वर सुन तड़प उठा आक्रुद्ध सुदर्शन अर्जुन का गांडीव भीम की गदा धर्म का धर्म डट गया अमर भूमि में समर भूमि में धर्म भूमि में कर्म भूमि में गूंज उठी गीता की वाणी मंगलमय जन जन कल्याणी अपर अजान विश्व ने पाई शीश झुका कर एक धरोहर कौन दार्शनिक दे पाया है अब तक ऐसा जीवन दर्शन कालिंदी के कलकछार पर
कृष्ण कंठ से गूंजा जो स्वर अमर राग है, अमर राग है। कोटि कोटि आकुल हृदयों में सुलग उठी है जो चिनगारी, अमर राग है, अमर राग है। इसी श्रृंखला में एक और कविता है। आज सिंधु में ज्वार उठा है, नगपति फिर ललकार उठा है, कुरुक्षेत्र के कण कण से फिर पांचजन्य हुंकार उठा है, शत शत आघातों को सहकर जीवित हिंदुस्तान हमारा, जग के मस्तक पर रोली सा शोभित हिंदुस्तान हमारा, दुनिया का इतिहास पूछता रोम कहाँ यूनान कहाँ है, दुनिया का इतिहास पूछता रोम कहाँ यूनान कहाँ है, घर घर में शुभ अग्नि जलाता वह उन्नत ईरान कहाँ है, दीप बुझे पश्चिमी गगन के व्याप्त हुआ बरबर अंधियारा, किंतु चीर कर तमकी छाती चमका हिंदुस्तान हमारा। हमने और का स्नेह लुटाकर पीड़ित ईरानी पाली है, हमने उनका स्नेह लुटाकर पीड़ित ईरानी पाले हैं, निज जीवन की ज्योति जला मानवता के दीपक बाले हैं, जग को अमृत का खट देकर हमने विष का पान किया था, मानवता के लिए हर्ष से अस्थि वज्र का दान किया था, जब पश्चिम ने वन थल खाकर छाल पहनकर लाज बचाई, तब भारत से सामगान का स्वर्गिक स्वर था दिया सुनाई, अज्ञानी मानव को हमने दिव्य ज्ञान का दान दिया था, अंबर के ललाट को चूमा अतल सिंधु को छान लिया था, साक्षी है इतिहास प्रकृति का तप से अनुपम अभिनय होता, पूरब में उगता है सूरज पश्चिम के तम में लय होता, विश्व गगन पर अगणित गौरव के दीपक अब भी जलते, विश्व गगन पर अगणित गौरव के दीपक अब भी जलते हैं, कोटि कोटि नयनों में स्वर्णिम युग के शत सपने पलते हैं, किंतु आज पुत्रों के शोणित से रंजित वसुधा की छाती, किंतु आज पुत्रों के शोणित से रंजित वसुधा की छाती, टुकड़े टुकड़े हुई विभाजित बलिदानी पुरखों की थाती, कण कण पर शोणित बिखरा है पग पग पर माथे की रोली, इधर मनी सुख की दीवाली और उधर जनधन की होली। ये बंटवारे की पृष्ठभूमि में लिखी गई कविता है। किंतु आज पुत्रों के शोणित से रंजित वसुधा की छाती, टुकड़े टुकड़े हुई विभाजित बलिदानी पुरखों की थाती, कण कण पर शोणित बिखरा है पग पग पर माथे की रोली, इधर मनी सुख की दीवाली और उधर जनधन की होली, मांगों का सिंदूर चिता की भस्म बना हा हा खाता है, अगणित जीवन दीप बुझाता पापों का झोंका आता है, तट से अपना सर टकरा कर झेलम की लहरें पुकारती, यूनानी का रक्त दिखाकर चंद्रगुप्त को है पुकार, रो रो कर पंजाब पूछता किसने है दोआब बनाया, रो रो कर पंजाब पूछता किसने है दोआब बनाया, किसने मंदिर गुरुद्वारों को अधर्म का अंगार दिखाया, खड़े देहली पर हो किसने पौरुष को ललकारा, किसने पापी हाथ बढ़ाकर माँ का मुकुट उतारा, कश्मीर के नंदन वन को किसने है सुलगाया, आज तक सुलग रहा है, कश्मीर के नंदन वन को किसने है सुलगाया, किसने छाती पर अन्यायों का अंबार लगाया, आँख खोल कर देखो घर में भीषण आग लगी है, धर्म सभ्यता संस्कृति खाने दानव क्षुधा जगी है, हिंदू कहने में शर्माते दूध ल जाते लाज न आती, घोर पतन है अपनी माँ को माँ कहने में पटती छाती, हिंदू कहने में शर्माते दूध ल जाते लाज न आती, घोर पतन है अपनी माँ को माँ कहने में फटती छाती, जिसने रक्त पिलाकर पाला क्षण भर उसकी ओर निहारो, सूनी सूनी मांग निहारो, बिखरे बिखरे केश निहारो, जब तक दुशासन है बैणी कैसे बंध सकती है,
जब तक दुशासन है बैणी कैसे बंध सकती है, कोटि कोटि संतति है मां की लाज न लुट सकती है। मित्रों कश्मीर की बात हुई, हम लोग कश्मीर के सवाल के साथ प्रारंभ से जुड़े हुए हैं। कभी कभी लोग कश्मीर के प्रश्न के साथ हमारी प्रतिबद्धता को समझ नहीं पाते। वोट बढ़ाने का रास्ता है। 1952 में 53 में जब कश्मीर पहली बार संकट की स्थली बना तो हम लोगों ने सबसे पहले उसके विरुद्ध चेतावनी दी थी, जम्मू कश्मीर को बचाने के लिए संघर्ष किया था। आपको याद है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष के नाते परमिट की प्रथा को तोड़कर कश्मीर में प्रविष्ट हुए थे। कश्मीर भारत का भाग था, है, मगर वहां कोई बस नहीं सकता, जमीन नहीं खरीद सकता। उस समय तो वहां जाने के लिए परमिट की आवश्यकता होती थी। डॉक्टर मुखर्जी ने कहा कि मैं बिना परमिट के जाऊंगा। वो गए, गिरफ्तार कर लिए गए, वापस नहीं आए। मैं पुरानी कविताओं में देख रहा था 1953 में हमने जो आंदोलन किया था उसके अवसर पर लिखी मुझे एक कविता मिल गई। अत्याचारी ने आज पुनः ललकारा, अन्यायी का चलता है दमन दुधारा, आंखों के आगे सत्य मिटा जाता है, भारत माता का शीश कटा जाता है। क्या पुनः देश टुकड़ों में बढ़ जाएगा, क्या सबका शोणित पानी बन जाएगा, कब तक दानव की माया चलने देंगे, कब तक भस्मासुर को हम छलने देंगे, कब तक जम्मू को यूं ही जलने देंगे, कब तक जुल्मों की मदिरा ढलने देंगे, चुपचाप सहेंगे कब तक लाठी गोली, कब तक खेलेंगे दुश्मन खून से होली, प्रहलाद परीक्षा की बेला भाई, होलिका बनी देखो अब्दुल्ला शाही। माँ बहनों का अपमान सहेंगे कब, माँ बहनों का अपमान सहेंगे कब तक, भोले पांडव चुपचाप रहेंगे कब तक, आखिर सहने की भी सीमा होती है, सागर के उर में भी ज्वाला सोती है, मलयामी कभी बवंडर बन ही जाता, भोले शिव का तीसरा नेत्र खुल जाता। जिनको झनझन से मोह प्राण से ममता, जिनको जनधन से मोह प्राण से ममता, वे दूर रहे अब पांच जन्य है बजता, जो विमुख युद्ध क्रूर कादर है, रणभेरी सुन जिन कंपित जिनके अंतर है, वे दूर रहे चूड़ियां पहन घर बैठे, बहने थूके माताएं कानों मैठे, जो मान सिंह के वंशज सम्मुख आए, फिर एक बार घर में ही आग लगाएं, पर अन्यायी की लंका न रहेगी, आने वाली संताने यूं न कहेंगी, पुत्रों के रहते कटा जननी का माथा, चुप रहे देखते अन्यायों की गाथा। अब शोणित से इतिहास नया लिखना है, अब शोणित से इतिहास नया लिखना है, बलिपथ पर निर्भव पांव आज रखना है, आओ खंडित भारत के वासी आओ, कश्मीर बुलाता त्याग उदासी आओ, शंकर का मठ कल्याण का काव्य जगाता, जम्मू का कण कण त्राही त्राही चिल्लाता, लो सुनो शहीदों की पुकार आती है, अत्याचारी की सत्ता थर्राती, लो सुनो शहीदों की पुकार आती है, अत्याचारी की सत्ता थर्राती, उजड़े सुहाग की लाली तुम्हें बुलाती, अधजली चिता मतवाली तुम्हें बुलाती, अस्थियां शहीदों की देती आमंत्रण, बलिवेदी पर कर दो सर्वस्व समर्पण, कारागारों की दीवारों का न्योता, कैसी दुर्बलता अब कैसा समझौता, हाथों में लेकर प्राण चलो मतवालो, सीने में लेकर आग चलो प्रणवालो, जो कदम बढ़ा पीछे नहीं हटेगा, बच्चा बच्चा हंसकर मरे मिटेगा, वर्षों के बाद आज बलि का दिन आया, अन्याय न्याय का चिर संघर्षण आया, फिर एक बार दिल्ली की किस्मत जागी, जनता जागी अपमानित अस्मत जागी, देखो दिल्ली की कीर्ति न कम हो जाए, कण कण पर फिर बलि की छाया छा जाए। अब एक और पुरानी कविता है, नए संदर्भ में आप देखें, संघ के संबंध में, कोटि चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर निरंतर, कोटि चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर निरंतर, केशव के आजीवन तप की यह पवित्रतम धारा, सात सहस ही नहीं 60 सहस ही नहीं तरेगा इससे भारत सारा, यह नव गंगा तोड़ चली है बाधाओं की कारा, एक जन्म क्या यहाँ पूर्ण पशुबल ने सिर दे मारा, भू पर नहीं कोटि हृदयों में इसकी धार प्रबल है, इसे बांध रखने का पापी यत्न हुआ निष्फल है।
तोड़ हिमालय चीर जटाए चली सिंधु की ओर, नगर प्राम नगर ग्राम पुर डगर डुबाती इसका ओर न छोर। किसने ऐसा दूध पिया जो रोके गति तूफानी, यह जीवन का ज्वार चली उफनाती प्रखर जवानी। युवक हार जाते हैं लेकिन यौवन कभी न हारा, एक निमिष की बात नहीं है चिर संघर्ष हमारा। पृथ्वीराज की आंखें जाती स्वप्न न उनके जाते, भर जाते हैं घाव दाग पर सदा मिट रह जाते। यह जनगंगा जनजीवन का कलमश कलुष बहाती, जो डूबा सो पार हो गया मुक्ति लुटाती जाती। मृत में जीवन और जीवितों में ज्वाला सुलगाती, भ्रष्ट भग्न माँ के मंदिर को पुनः पवित्र बनाती। इसके सम्मुख सम्राटों के मस्तक नत होने को, इसके तट पर राज्य बिगड़ने को बनने को। पुण्य पूर्वजों के पौरुष का यह प्रतिफल है, पुण्य पूर्वजों के पौरुष का यह प्रतिफल है। सृष्टि काल का स्नेह प्रलय का आकुल जल है, कोटि बिंदु बह रहे सिंधु का आगम रूप धर, कोटि चरण बढ़ रहे थे की ओर। यह परंपरा का प्रवाह है कभी न खंडित होगा, यह परंपरा का प्रवाह है कभी न खंडित होगा। पुत्रों के बल पर ही माँ का मस्तक मंडित होगा, वह कपूत है जिसके रहते माँ की दीन दशा हो, वह कपूत है जिसके रहते माँ की दीन दशा हो। सत भाई का घर उजाड़ता जिसका महल बसा हो, घर का दीपक व्यर्थ मातृ मंदिर में जब अंधियारा, कैसा हास विलास के जब तक बना हुआ बंटवारा। किस बेटे ने माँ के टुकड़े करके दीप जलाए, किस बेटे ने माँ के टुकड़े करके दीप जलाए, किसने भाई की समाधि पर ऊंचे महल बनाए, चिता भस्म पर किसने सुख के स्वर्णिम साज सजाए, किसने लाखों के विनाश पर जय के वाद्य बजाए, किस कपूत ने पूत पंचनद को कर डाला लाल, किसके पापों का प्रतिफल है भोग रहा बंगाल। किस कपूत ने पूत पंचनद को कर डाला लाल, किसके पापों का प्रतिफल है भोग रहा बंगाल। किसने आग लगाकर अपने घर में किया उजाला, किसने निज का सुख खरीद माँ का विक्रय कर डाला। शस्य श्यामला स्वर्ण भूमि क्यों हुई आज कंगाल, किसके कारण देव भूमि में आज अभाव अकाल। जग जननी ने भीख मांगने का दुर्दिन क्यों देखा, पुत्रों के पापों का फल है यह नियति का लेखा। जग जननी ने भीख मांगने का दुर्दिन क्यों देखा, पुत्रों के पापों का फल है यह नियति का लेखा। सूर्य गिर गया अंधकार में ठोकर खाकर, इन पंक्तियों की ओर जरा ध्यान दीजिए। सूर्य गिर गया अंधकार में ठोकर खाकर, भीख मांगता है कुबेर झोली फैलाकर। कण कण को मोहताज कर्ण का देश हो गया, माँ का अंचल द्रुपद सुता का केश हो गया। सूर्य गिर गया अंधकार में ठोकर खाकर, भीख मांगता है कुबेर झोली फैलाकर। कण कण को मोहताज कर्ण का देश हो गया, माँ का अंचल द्रुपद सुता का केश हो गया। जब तक अधरों में न भीम की शोणित प्यास जगेगी, तब तक उर से अपमानों की ज्वाला नहीं बुझेगी। कोट दीप जल रहे तमिश्रा चीर चीर कर, कोट चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर। आंसू नहीं श्वेत शौणित की आज मांग है, आंसू नहीं श्वेत शौणित की आज मांग है। कंठ कंठ में मर मिटने का अमिट राग है, प्राण पुष्प ही नहीं करो जीवन का अर्पण। अब न सहेंगे जननी के केशों का कर्षण, कंटक पथ पर पांव बढ़ाते गाते जाना। हर बाजी पर हमें यहाँ सर्वस्व लगाना, जन्म मरण का खेल अनूठा इसमें हार नहीं है। वह क्या चल पाएगा जिसको पथ से प्यार नहीं। बीते वर्ष अनेक पंथ पर राही एक चला था, बीते वर्ष अनेक पंथ पर राही एक चला था। अंधकार का वक्ष चीर कर दीपक एक जला था, दैन्य दास्य का पंख दबाकर शतदल कमल खिला था। काल रात्रि को फेर ज्योति का प्रखर पुण्य निकला था, पथ पर चलते चलते ही वह राह बन गया। पथ पर चलते चलते ही वह राह बन गया, तिल तिल कर जलते जलते ही दाह बन गया। वह कैसा था भक्त स्वयं भगवान बन गया, कुंभकार की कृति होकर निर्माण बन गया।
पथ पर चलते चलते ही वह राह बन गया, दिल तिलकर जलते जलते ही दाह बन गया। वह कैसा था भक्त स्वयं भगवान बन गया, कुंभकार की कृति होकर निर्माण बन गया। आज नहीं वह किंतु पंथ पर चरण चिन्ह अंकित है, मनु के वंशज प्रलय काल से क्यों शंकित है। रामकृष्ण यदि गए विवेकानंद शेष है, अभी मूर्ति की पूर्ति शेष है प्रण शेष है। आओ युग के सपनों को साकार करें हम, मृतकों में भी जीवन की हुंकार भरे हम। सबल भुजाओं में रक्षित है नौका की पतवार, चीर चले सागर की छाती पार करे मझधार। ज्ञान केतु लेकर निकला है विजयी शंकर, अब न चलेगा ढोंग दंभ मिथ्या आडंबर। अब न चलेगा राष्ट्र प्रेम का गर्हित सौदा, या अभिनव चाणक्य न फलने देगा विष का पौधा। तन की शक्ति हृदय की श्रद्धा आत्म तेज की धारा, आज जगेगा जग जननी का सोया भाग्य सितारा। कोटि पुष्प चढ़ रहे देव के शुभ चरणों पर, कोटि चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर निरंतर। एक कविता और इस कड़ी में, इसका छंद अलग है। कदम मिलाकर चलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। बाधाएं आती हैं आए, घिरने पर रह की घोर कटाए। पांवों के नीचे अंगारे सर पर बरसे यदि ज्वालाएं, निज हाथों से हंसते हंसते आग लगाकर चलना होगा। कदम मिलाकर चलना होगा, बाधाएं आती हैं आए, गृह प्रलय की घोर घटाएं। पांव के नीचे अंगारे सर पर बरसे यदि ज्वालाएं, निज हाथों से हंसते हंसते आग लगाकर चलना होगा। कदम मिलाकर हास्य रुदन में तूफानों में, ये शब्दावली पर ध्यान दी। हास्य रुदन में तूफानों में, अमर संख्यक बलिदानों में, उद्यानों में, वीरानों में, अपमानों में, सम्मानों में, उन्नत मस्तक उभरा सीना पीड़ाओं में पलना होगा। कदम मिलाकर चलना अंधियारे उजियारे में, अंधकार में, कल कछार में, बीच धार में, घोर घड़ा में, पूत प्यार में, क्षणिक जीत में, दीर्घ हार में, जीवन के शत शत आकर्षक अरमानों को दलना होगा। कदम मिलाकर चलना होगा, सम्मुख फैला अमर ध्येय पथ, सम्मुख फैला अमर ध्येय पथ। प्रगति चिरंतन कैसी इतियत, सुस्मित हर्षित कैसे श्रमश्रत। असफल सफल समान मनोरथ, सब कुछ देकर कुछ न मांगते, पावस बनकर ढलना होगा। कदम मिला होगा, कुछ कांटों से सज्जित जीवन, कुछ कांटों से सज्जित जीवन। प्रखर प्यार से वंचित यौवन, नीरवता से मुखरित मधुवन। परहित अर्पित अपना तन मन, जीवन की शत शत आहुति।